वालेकुम, क्या हाल है? सब खैरियत से हैं? हमारे पास गूगल पिक्सल 7 प्रो आए हुए हैं। ठीक है। सबसे पहला जो है ये 256 GB है। ब्लैक कलर में, ऑल क्लियर, कोई डॉट शेड लाइन का डेंट कुछ भी नहीं, बिल्कुल फ्रेश फ़ोन है। ठीक है। उसके बाद दूसरा फ़ोन हमारे पास आ जाता है गूगल पिक्सल 7 प्रो 128 GB। ये भी फ्रेश फ़ोन है, कोई डॉट शेड लाइन का डेंट कुछ भी नहीं, ऑल क्लियर है। तीसरा फ़ोन 512 GB के अंदर है, इसकी बैक क्रैक है, लेकिन बकाया फ़ोन ये भी बिल्कुल फ्रंट ब्रांड नहीं, कोई डॉट शेड नहीं है, सिर्फ गिरने की वजह से इसकी बैक क्रैक हुई है आपके सामने। ये तीनों फ़ोन हमारे पास अवेलेबल हैं। रेट्स के लिए और प्राइस के लिए हमें इनबॉक्स करें या हमारे नंबर पे व्हाट्सअप करें।